अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विद ऐश। अच्छा जी, अगर किसी को ज़ुकाम नज़ला हुआ है, पुराने से पुराना नज़ला ज़ुकाम में आराम नहीं आता किसी भी चीज़ से, तो आप एक बार ये टोटका करें, इंशाल्लाह आपको अफाका होगा। आपने ले लेना है जी मूली ले लेंगे और उसका पानी निकाल लेंगे। जूसर मशीन की मदद से आप उसका ना लिक्विड निकाल लेंगे, सारा पानी जूस। और दूसरी चीज़ हमें चाहिए लेमन जूस। थोड़ा सा आप लेमन जूस लेंगे, फिर उस मूली के पानी को और लेमन जूस को आप मिक्स करके वो आप पी लेंगे, इंशाल्लाह आपका नज़ला ख़त्म हो जाएगा। अगर आपके गले में भी दर्द है तो आप मूली के साथ लहसुन का इस्तेमाल करें, उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा अफाका होगा।